क्रिस्को का चेडर है और अच्छा वूट्स का मॉडरेट है, ये भी दोनों क्रश किया अच्छा, दोनों क्रश हुआ है भैया वाला। ये पिज्जा चीज है एडम्स कंपनी की बादशाह, एसेंस लगे हुए इसमें, वनीला चॉकलेट पिस्ता वगैरह सारे लगे हुए, चॉकलेट स्प्रेड लगे हुए, कनास का मायोनीज है ऊपर, ये चिकन बॉर्डर है, बाकी एचपी सॉस बारबेक्यू सॉस वगैरह सारे लगे हुए, बेकिंग बॉर्डर लगा हुआ है पेयर डफ्स का जिसके जेल कलर थे, केक के ऊपर डिजाइन वगैरह के लिए लगता है, सॉस है, ये कितना का है, ये सादा है, ये सादा है 200 रुपए का, गार्लिक 250 रुपए का, अंडा मिला के बनाया तो बन जाएगा, ये पीछे सब लिखा हुआ है देखे, अच्छा तरीके का रखा है, ये वगैरह लगे हुए कटर वगैरह, कुकी कटर वगैरह, डोलिस पेपर वगैरह लगे हुए, ये एडिबल मार्कल है, अच्छा मार करने के लिए बर्तन वगैरह, जी बर्तन वगैरह। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سب سے پہلے درود پاک صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں اس ٹائم ہوں حسین آباد میں موجود ہوں اور آج میں آیا ہوں سبحان بیکنگ، یعنی کہ سبحان بیکنگ میں سامان جو مل رہا ہے کیک کا اور پیزا کا سامان ہے اور بھی بہت کچھ ان کے پاس سامان ہے، جانے سے پہلے آپ میں ان کی میں دکان دکھانے سے پہلے میں آپ کو میں یہ لوکیشن بتا دوں کہ دکان کہاں پڑے گی، اب میں جس جگہ پہ میں کھڑا ہوں یہ گلی ہے، یعنی کہ کونے جو ہے نا کونے پہ، تو کونے پہ جو ہے نا مطلب میمن فاؤنڈیشن ہے، بہت مشہور ہے کراچی کا سب سے میمن فاؤنڈیشن ہے، یہ دیکھیں یہ میمن فاؤنڈیشن ہے صحیح نا، سامنے لال مسجد ہے، لال مسجد کے بالکل سامنے والی گلی میں آپ سیدھے آئیں گے، سیدھے سیدھے آتے رہیں گے تو یہاں پر آپ کو یہ دکان نظر آ جائے گی، یہ دکان نظر آئیں گے بالکل مسجد کے سامنے والی گلی پڑے گی، یعنی کہ میمن فاؤنڈیشن والی گلی پڑے گی، ٹھیک ہے نا، مشہور ہے یہاں کا کراچی کا سب سے میمن فاؤنڈیشن بہت بڑا ہے یعنی کہ لیڈیز کا، تو جیسے آپ اس گلی میں آئیں گے تو ان کی یہ دکان نظر آئے گی، یہ سبحان بیکنگ کے نام سے ان کی دکان ہے، دیکھیں میں قریب جا کے میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ آپ کو نام نظر آ رہا ہے سبحان بیکنگ کے نام سے، ٹھیک ہے یہ نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ سامان ان کے پاس موجود ہے، اور یہ بھی دیکھیں سامان ان کے پاس موجود ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے یہ سارا سامان ان کے پاس سبحان بیکنگ والوں کے پاس ہے موجود، کیک کا سامان بھی ہے بھول الگ الگ سائز ان کے پاس موجود ہے کیک وغیرہ کے، یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے چلو چلتے ہیں اور یہاں کے کسی بندے سے ملتے ہیں، اور یہاں کے جو بندے ہیں جو بھی ہیں یہاں پر ان سے ملتے ہیں، اور ان کے یہاں کے ریٹ بھی لیں گے، کیا ریٹ ہیں ان کے کیا ریٹ ہیں اور کیا پرائز ہیں، ابھی کیا ریٹ چل رہے ہیں بعد میں کیا ریٹ ہو جائیں گے، تو چلیں آئیے میرے ساتھ، ویڈیو کو پوری واچ کریے گا، ٹھیک ہے تو آئیے میرے ساتھ، ان سے یہ میرے سامنے جو کھڑے ہوئے ہیں عثمان بھائی ہیں، عمر میں تو خیر چھوٹے ہیں مگر یہ ہے کہ ان سے ذرا پوچھتے ہیں ذرا ان کے پاس کیا کیا ان کے پاس موجود ہے سامان جو بھی ہے ان کا، تو سبحان بھائی کیا حال ہے، حسین آباد میمن فاؤنڈیشن پہ گیٹ ہے کہ آگے سامنے دکان ہے سبحان اللہ بیکنگ شاپ، اچھا ٹھیک ہے، اچھا سبحان بھائی آپ کے پاس جو کیک کا سامان اور پیزا کا سامان اور چیز وغیرہ بھی آپ کے پاس موجود ہے، ذرا ان کے ذرا ریٹ بھی بتائیں، یہ چیز لگی ہوئی ہے پیزا چیز وغیرہ چیڈر موزریلا یہ ساری لگی ہوئی ہے، اچھا یہ مٹکو کا چیڈر ہے اور اچھا فوڈس کا موزریلا ہے، یہ 2000 روپے کا 2 کلو چیڈر موزریلا 2400 کا 2 کلو، اس میں سے کسٹمر 1 کلو مانگتے ہیں 1200 روپے کا دیتے موزریلا، چیڈر 1000 روپے کا دیتے پھر سے آدھا آتا ہے آدھا کلو 500 گرام چیڈر 500 موزریلا 600 اس کے علاوہ 250 گرام سب سے چھوٹا کوارٹر پیس ہوتا ہے چیڈر 250 موزریلا 320 کا ہوتا ہے 570 کا یہ پیئر آتا ہے، اور اس کے علاوہ پیزا چیز لگا ہوا ہے کرش کیا ہوا، اچھا کرش کیا ہوا ہے یہ کدو کرش کیا ہوا ہے پیزا چیز والا، یہ بھی دونوں کرش کیا ہوا، دونوں کرش ہوا ہے بھیا والا، اچھا ان کے کیا کیا پرائز ہیں، یہ 2600 روپے کا 2 کلو ہے اور 350 روپے پاؤ ہے، 350 روپے پاؤ، ہاں اور یہ بھی ایک ہی یہ بھی موزریلا چیز ہے 350 روپے پاؤ، یہ بھی 350 روپے پاؤ، ہاں زبردست ہو گیا، اور باقی کی جو رقم سب کی الگ الگ ہوئے الگ الگ ہے، یہ ایڈمس کمپنی کی چیڈر موزریلا ہے، یہ کم سے کم آدھا آدھا کلو ملے گی، اس میں ایڈمس کا چیڈر لوگے تو 650 کا ہے، موزریلا لوگے تو 800 روپے کا ہے، اچھا 800 اور 600 آدھا آدھا کلو، اور یہ پیزا چیز ہے ایڈمس کمپنی کی 750 روپے کی آدھا کلو، 750 روپے کی آدھا کلو،
जबरदस्त हो गया। अच्छा इसके अलावा और भी ये पैकेट रखा हुआ आपके पास? ये चीज स्लाइस का पैकेट है, एडम्स कंपनी का, 1350 रुपए का पैकेट है। 1350 रुपए का पूरा पैकेट। इसके मतलब एक्सपायर डेट वगैरह भी होती है? लिखी हुई 6 महीने की होती है एडम्स की। अच्छा 6 महीने की होती है, जबरदस्त। अच्छा इनके क्या रेट बताए आपने? ये 1200 रुपए का पैकेट है। अच्छा ये पीस है अलग अलग स्लाइस है, इसमें कस्टमर की कम क्वांटिटी होती है, 300 के 12 देते हैं, थोड़ी 350 के 12 देते। जबरदस्त। अच्छा इसके अलावा और आपके पास क्या क्या आइटम? और उसके अलावा केक के लिए क्रीम वगैरह लगी हुई, ऑलिव वगैरह, जेलोपिनो बटर वगैरह, अनसोल्टेड बटर सब मिल जाएगा। अच्छा सब मिल जाएगा, जबरदस्त। अच्छा और बताएं और क्या क्या पीछे जो रखे हैं? उसके अलावा कलर्स वगैरह, जेल कलर है, लिक्विड कलर है, डस्ट है, ये सारी चीज़ें लगी हुई। अच्छा इनकी प्राइस अलग अलग ही एक ही रेट में? ये पेयर डस्ट के जेल कलर है 300 रुपए का एक है। अच्छा। और उसके बाद कैंडी कलर आता है पेयर डस्ट का, 250 रुपए का एक कलर है। फिर ये मिल्की इसका जेल कलर आता है, ये 280 का है। 280 का ये डस्ट लगी हुई है गोल्डन सिल्वर, ये 280 रुपए की ब्लैक कैप वाली। अच्छा ब्लैक कैप वाली। और ये 240 रुपए की डस्ट है। ठीक है। और इसमें मिल्की इसके कलर लगे हुए लिक्विड छोटे कलर, 100 रुपए की एक बोतल, इसकी बड़ी 550 रुपए की बोतल। अच्छा बड़ी 550 रुपए की। ये बाकी कुमेल है, कॉकटेल है, पाइन एप्पल है, और मशरूम वगैरह, स्वीट कॉर्न वगैरह, सबके अलग अलग रेट, अलग अलग प्राइस है। ये गोल्डन वर्क और सिल्वर वर्क, चांदी के वर्क, चांदी के वर्क है। अच्छी चांदी का वर्क आ गया, ये 160 रुपए का, ये 160 रुपए का। और ये गोल्डन वाला 160, ये भी 160, ये भी 160, दोनों की एक ही रेट, एक ही रेट है। बाकी जो डब्बे जो रखे हुए सबके अलग अलग, ये सबसे बड़ा कॉकटेल लगा 600 रुपए का, इससे नीचे 500 का है, फिर 300 रुपए का है। ये बादशाह है 480 रुपए का, 480 रुपए जी बादशाह। ये एसेंस लगे हुए इसमें, वनीला चॉकलेट पिस्ता वगैरह सारे लगे हुए, 60 रुपए का एक है, 60 रुपए। फिर इम्पोर्टेड एसेंस होता है, इसके अंदर कॉफी होता है, बटर स्कॉच होता है, वनीला वगैरह सारे मिल जाते। बाकी और ये बाकी कुकिंग चॉकलेट लगी हुई है बेक हाउस की, 1000 रुपए किलो है। इसमें तो कस्टमर आधा किलो मांगते, आधा किलो दे देते 500 रुपए की। अच्छा ये 500 रुपए की, ये 1000 रुपए की एक किलो, आधा किलो 500 रुपए की, आधा किलो 500 रुपए की। ठीक है। और ये चॉकलेट स्प्रेड लगे हुए, ये पीनट बटर है 540 रुपए का, इसका यंग्स वालों का 770 रुपए का है। ठीक है। और ये चोको ऐसे 700 रुपए का, चोको क्रीमी बटर है, सब एक साथ अलग अलग। बाकी ये, बाकी ये बंटी 120 रुपए की, स्प्रिंकल 100 रुपए का है बंटी। अच्छा ये क्या कहते हैं वाला करें उस्मान भाई, ये मतलब बताओ ये बगैर उसके फ्रीजर के रखा हुआ है? ये बगैर फ्रीजर ही, बगैर फ्रीजर वाले हैं ये, खराब तो नहीं होते हैं? और ये मिल्क पाउडर 350 रुपए पाओ, 350 रुपए पाओ। और ये कोको पाउडर 80 रुपए का, 50 ग्राम होता है। और व्हाइट वाला, और ये बेकिंग पाउडर है, बेकिंग पाउडर है 50 रुपए का, 50 रुपए का सही है। उसके बड़े पैकेट पड़े हुए कोको पाउडर, इंडोनेशिया आता है, चाइना आता है, पाकिस्तानी और आता है, ये अलग अलग प्राइस है, अलग अलग प्राइस है। और बाकी जो रखे हुई, ये कुकिंग चॉकलेट 120 रुपए की, 200 ग्राम, 120 रुपए की 200 ग्राम है, मगर ये बगैर फ्रीजर के रखे हैं, बहुत जबरदस्त है। और ये वाइट वाली भी ऐसी है जी। और बाकी ये पीछे, ये ब्रेड क्रम्स है, 100 रुपए का पैकेट है पाव का, 100 रुपए का पाव, जबरदस्त। बाकी नीचे जो रखे हैं, ये भी चॉकलेट है। अच्छा ये भी चॉकलेट रॉयल है, चोको हाउस है, कैंडी लेन है, ये मिल्की इसके 2 किलो है। इनके रेट दिखे हुए आपने? इसका माइन 620 रुपए किलो, इसका छोटा लोगे तो 180 का है, फिर 280 का है। चिकन स्प्रेड वगैरह, ये कनास का माइन है, ये 470 रुपए किलो है, इसका छोटा 300 रुपए का है, फिर से छोटा 140 रुपए का है। इसी तरीके से केचप के पैकेट पड़े, कनास का है, बेक पार्लर का, शंगीला का। और ये बड़ा पैकेट है, ये 1050 रुपए का, और गार्लिक 1100 रुपए का। अच्छा इसमें कितना केजी होता है? 5 केजी। और ऊपर जो रखा हुआ है, ऊपर ये चिकन पाउडर है, 500 रुपए किलो, किलो का पैकेट है। अच्छा 500 रुपए किलो जी, जबरदस्त। और उसके अलावा मायोनीज के भी बड़े पैकेट है 2 किलो वाले, 600 रुपए का है 2 किलो, मायो मादा है जी। अच्छा ये, अच्छा यंग वाला है, मायो मादा। और ये बाकी जो है, ये बाकी HP सॉस, बारबेक्यू सॉस वगैरह सारे लगे, वॉस्टर्स है। ये सलमान का पिज़्ज़ा सॉस है, और उसके अलावा बारबेक्यू सॉस है, सोया सॉस, चिल्ली सॉस वगैरह सब है। ये बेकिंग पाउडर लगा हुआ है पेयर डफ्स का, जिसके जेल कलर थे 250 रुपए का एक है, बड़ा वाला टिन जी। ये कोको पाउडर है रोजमोर कंपनी का वगैरह, खमीर कंपनी का पैकेट है, 40 रुपए का एक है, 40 रुपए का एक है। ये नहीं, ये 40 रुपए का जी, जबरदस्त हो गया। बाकी उसके अलावा आइसिंग शुगर है, ब्राउन शुगर है, कास्टर शुगर वगैरह,
ये कास्टर शुगर 140 रुपए की, आइसिंग शुगर 140 रुपए, ब्राउन शुगर 140 रुपए, इसके बड़े पैकेट है 390 रुपए केजी के। अच्छा, इसी तरीके से आपको फिर दूसरी चीजें मिले, फोंडेन होता है केक का, आइसिंग शुगर होती है, कोको पाउडर वगैरह होता है, ये फोंडेन होता है केक के ऊपर लगता है। अच्छा, केक के ऊपर लगता है, केक के ऊपर डिजाइन वगैरह के लिए लगता है। अच्छा, डिजाइन वगैरह के लिए टॉपर बनते हैं। ये 1250 रुपए किलो विजियन, 1250 रुपए किलो। और बाकी ये सॉस वगैरह लगे सलमान के, चॉकलेट स्ट्रॉबेरी वगैरह, इसके बाद ये फिर मिल्की इसके लगे हुए। अच्छा, ये क्या है? ये भी सॉस है। ये कितना का है? ये 370 रुपए का। 370 रुपए का जी। और बाकी नीचे वाला ये बाकी फिर हर्ब्स लगे हुए, ओरिगानो मिक्सर, टाइम वगैरह, 120 रुपए की बोतल है। 120 रुपए की जी बोतल है। ये मस्टर्ड पेस्ट है 240 का, हमें जार लोगे तो 170 रुपए का। और ये मायोनीज मिल जाएगा सादा 200 रुपए का, गार्लिक 250, ये सादा है, ये सादा है, ये सादा है 200 रुपए का, गार्लिक 250 रुपए का। अच्छा, उसके अलावा मैदा भी हमारे पास मिल जाएगा 170 रुपए किलो। मैदा एक नंबर है, एक नंबर है, 170 रुपए किलो, 170 रुपए किलो जी। ठीक हो गया। और उसके अलावा लजानिया लगे हुए, बेक पार्लर का सबसे बड़ा 380 का है, फिर इसका 210 का है, फिर ये 200 का है। ठीक है। और बाकी जो ऊपर रखा हुआ, ये बाकी ऊपर चॉकलेट के स्लैब वगैरह पड़े हुए, चिकन पाउडर वगैरह। और बाकी है ये केक मिक्स है, सब मिक्स हुआ, बस इसके अंदर अंडे अंडे मिलाने और बन जाता है। आर के अंडा मिला के बनाया तो बन जाएगा। ये पीछे सब लिखा हुआ है, देखे तरीके का लिखा हुआ सब। ठीक है भाई, सब तरीके का लिखा हुआ। कितने का बताया आपने? ये 430 रुपए का, इसके अंदर अलग अलग फ्लेवर मिलेंगे, अलग अलग फ्लेवर मिलेंगे 430 रुपए का। कोई सा भी डब्बा ले लो, कोई सा भी डब्बा ले लो 430 रुपए का। ठीक है। और बाकी ये मैक्रोनी 200 रुपए की एक है। सही। और नीचे ये केचप के पैकेट है, पैकेट है 200 रुपए, 270 रुपए का, 270 रुपए का एक पैकेट है। हाँ, सादा गार्लिक 280 रुपए का। सही है। ये सुरजेला की बकेट लगी हुई है, 1000 रुपए की बकेट है जी, सुरजेला की। अच्छा, बाकी जो पैकेट है ये स्प्रिंकल के पैकेट है, 350 रुपए किलो है। 350 रुपए का जी, एक किलो का पैकेट। एक्सपायरी डेट भी लिखी है 2024। एक्सपायरी डेट भी क्या रेट बताया आपने? 350 रुपए किलो। 350 रुपए एक किलो। और ये आइसिंग शुगर लगी हुई है 180 रुपए किलो। ये 180 रुपए जी। ये कास्टर शुगर है 200 रुपए किलो। अच्छा, कास्टिंग शुगर आ गया 200 रुपए किलो। और इसकी क्या रेट बताया आपने? 180 रुपए किलो आइसिंग शुगर। ये कपकेक लाइनर वगैरह लगे हुए, ब्राउनी वगैरह के लिए कपकेक लाइनर वगैरह। ये उठा के देखूंगा इसको। ये 150 के 100 रुपए पर है। 150 के 100 रुपए पर है। ये 100 रुपए पर नहीं है जी। और जो लग तो नहीं रहा, ऐसे लग रहा है कि सिर्फ छोटे छोटे हैं। जबरदस्त आ गया भाई, ये देखें, ये केक के लिए और बेहतरीन चीज इन्होंने बनाई है। एक पैकेट कितने का बताया? 150 रुपए का एक पैकेट है भाई, बेहतरीन हो गया। कोई सा भी ले सकते हैं इसमें 150 रुपए। ये 50 रुपए के लगे हुए ना सारे। ये 50 रुपए ये सेल में लगाए हुए 50 रुपए। और इसमें कितने होते हैं टोटल? 50 पीस होते हैं। 50 पीस होते हैं 150 रुपए के। जबरदस्त हो गया। बाकी ये वाले, ये कपकेक लाइन है, बड़े बड़े पैकेट है, कोई 500 का, कोई 800 का, 1000 का, अलग अलग। सबके मतलब क्या कहते हैं ये? और ये 450 रुपए का डंडा है। 450 रुपए का डंडा है। हाँ, ये 1000 पीस हो गए। अच्छा, इसमें सबके जो रेट आपने मतलब बताया, सबके अलग अलग रेट है, ठीक है ना? ये लगे हुए डोविल्स वगैरह, पतले और मोटे, 250 रुपए का पैकेट है। अच्छा, ठीक हो गया। और उसके अलावा कटर वगैरह लगे हुए, कुकी कटर, रशियन नोजल, रोलिंग पिन, ये सारी नाइफे, कटिंग नाइफ, पैलेट नाइफ वगैरह सारी लगी हुई है। अच्छा, केक के इस्तेमाल में काम जी, केक के इस्तेमाल में जी। और बाकी है ये ब्राउनी कटर है, 600 रुपए का, 900 रुपए का। और ये हार्ड वाला है, मोल्ड है सिलिकॉन का, सिलिकॉन। ये कपकेक की ट्रे सिलिकॉन में 500 रुपए की है, 500 रुपए की। और ये प्लेट है, ये 450 रुपए की, 450 रुपए की प्लेट हो गई भाई। ये केक की बेस लगी हुई आगे, ये केक की बेस आगे, छोटी बड़ी ये सब मौजूद है। सबसे छोटी 10 से लेके फिर इसके बाद 50 रुपए पे खत्म हो जाती है, 10, 20, 15, 30 से लेके 50 रुपए की। हाँ, 50 ऐसे ही वगैरह लगे हुए, कटर वगैरह, कुकी कटर वगैरह, डॉलिस पेपर वगैरह लगे हुए। सबके रेट लिखे हुए आपने? सबके रेट प्राइस लिखे हुए। प्लेंजर एक तरीके से 200 का, इसमें 200 का, 400 का, 300 का, 180 का, 150 रुपए का। अच्छा, बाकी जो इसमें जो आपने जो केक के जो कटर वगैरह रखे हुए, सबके रेट लिखे हुए, 90 रुपए। और ये कितने का? 230 रुपए का है, ये ऊपर जो नजर आ रहा है, जबरदस्त। और बाकी ये क्या चीज है? ये एडिबल मार्कल है। अच्छा, मार्कर। ये कितने का सेट है? 400 रुपए का सेट, 400 रुपए। और ये पकड़ने के लिए बर्तन वगैरह, बर्तन बर्तन। बाकी ये प्लेंजर है केक के, फोंडेन के लिए, अभी आपको फोंडेन दिखाया उसके लिए होता है। सही है, जबरदस्त हो गया। और बाकी ये लगे हुए सिलिकॉन के मोल्ड वगैरह, वैरायटी है।
ये कितने कितने की लगा? अलग अलग प्राइस है, सब पे लिखे हुए पैसे, पैसे लिखे हुए भाई इसके अंदर। भाई देखे 300 वाला, 350 वाला भी है, 650 वाला भी इनके पास है, 300 वाला भी है, 250 वाला भी है, 500 वाला भी है, और बहुत कुछ इनके पास सामान मौजूद है भाई, केक का और क्या कहते हैं पिज्जा का सामान इनके पास मौजूद है, तो आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। तो सुभान भाई ये बताएं कि अभी के रेट आपने जो बताए हैं, लेकिन अब जैसे कोई वीडियो देख के आपके पास आए कि भाई रेट आपने वीडियो में ये कहा है, और फिर बाद में रेट अगर आपके ऊपर नीचे हो जाए तो इसमें आप बताएं जरा बात। ऊपर नीचे हो जाता कभी 10 का कभी 20 का फर्क तो आ जाता, कोई कोई कस्टमर बोलते हैं आपने ये रेट 350 रुपये आपने वीडियो में बोले, फिर 400 रुपये कर दिए, आगे से रेट बढ़ के आएगा तो हम रेट भी बढ़ाएंगे। ठीक है इसी तरीके से सारी चीज़ें आपके सामने लगी हुई है, ये पहले 350 रुपये का था, 370 कस्टम हो गया 350 रुपये, इनने पुरानी वीडियो देखी है, नई वीडियो नहीं थी तो इन चक्कर में ये 370 रुपये का, 370 रुपये का। अगर कोई स्क्रीनशॉट लेकर तुम्हारे पास आया भाई आपने 350 रुपये का बताया, हाँ पुरानी वीडियो होती है, अभी नई वीडियो आप देखो आज, हाँ इसके रेट नए, बिल्कुल रोज के रोज नए रेट आते, 10-20 सबके बढ़ते रहते। अच्छा उस्मान भाई आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा अच्छा सामान यहाँ पर बता दिया, एक तो केक का भी बताया आपने, पिज्जा का भी सामान आपके पास मौजूद है और केक का भी मौजूद है, तो जरा यहाँ की दोबारा एक दफा लोकेशन बता दें और ऑनलाइन का चक्कर बता दें और फोन नंबर आप जरा बता दें दुकान का नंबर और टाइमिंग जरूर बता दीजिए, यहाँ पे दुकान तुम्हारी सुबह कितने बजे खुलती है और रात कितने बजे तक बंद होती है? सुबह 11:15 दुकान खुलती है, फिर उसके बाद 9:30 शॉप बंद हो जाती है, 9:30 बंद हो जाती है जी, 9:30 बंद हो जाती है। अच्छा ऑनलाइन का चक्कर क्या? ऑनलाइन सर्विस होती है, आपको नंबर बता रहे 03212319249। अच्छा दोबारा नंबर जी 03212319249। अच्छा जो ये जिनका आपने नंबर दिया है आपकी जो ओनर है शॉप के, क्या नाम है? इमरान भाई, इमरान भाई नाम है, तो भाई इमरान भाई नाम है, नंबर इन्होंने बता दिया है, तो शॉप का कार्ड है ये, शॉप ऑनलाइन सर्विस भी होती है कराची नाम से इनकी दुकान, ये देख लें ये सुभान भाई, तो ये आपको नंबर ये क्या कहते हैं नाम नजर आ रहा होगा, तो इंशाल्लाह तो इनसे रब्ता कराएं, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, फरीद इन पोस्ट को शुरू सब्सक्राइब करेगा, जब तक के लिए इजाज़त, अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।